भाइयों आप बहुत ही काम आसान हो गया है डीजल डालने का। ये अपना 50 लीटर का टैंक है, अपन इसको ऊपर नहीं रख सकते। देखिए अपन ने एक मोटर बुलवाई है, दिखाऊंगा आपको वीडियो में। बहुत ही बढ़िया है, देखो ये ऊपर डीजल डाल रहा है। इसको 2 बैटरी में वायर कनेक्ट करे, प्लस माइनस। प्रेशर बताना भैया इसका, और ऊपर करो। ये बढ़िया से जुगाड़ है भाइयों। 2 वायर बैटरी में लगा है। ये मोटर है भैया, देखो डीजल डालने के लिए।